बुलेट 350 क्लासिक सेल्फ स्टार्ट प्रॉब्लम, जैसे सेल्फ स्टार्ट नहीं हो रहा है, उसके ऊपर मैं डिटेल से बता रहा हूँ। फिर उसके बाद में थोड़ा सा आपको वीडियो दिखाऊंगा, डेमो थोड़ा सा। आप सेल्फ मार रहे हो, सेल्फ चल रहा है, आपका बैटरी भी अच्छा है, आपका सेल्फ भी अच्छा है, तभी भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है सेल्फ, तो उनमें गियर खराब हो जाता है। उनमें गियर में दो तरीका साउंड आएगा। आप जब स्टार्टर सेल्फ मारोगे, सेल्फ मारने के बाद खड़ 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 करके आवाज आता है, एक तो ये। सेकंड टाइम में घूम घूम करके आवाज आएगा, एक तो ये दो तरीका है उसका साउंड आने का। तीसरा कोई उसमें साउंड नहीं आता है। एक खड़खड़ाएगा, जैसे कभी पकड़ेगा कभी छोड़ेगा, कभी साउंड आएगा कभी नहीं आएगा। और जो दूसरा होता है फ्री वाला, वो हमेशा कंटिन्यू फ्री घूमता रहता है। जैसे आप मारोगे सेल्फ तो जो घूमता रहेगा। ये दो ही तरीका है। और जो इसका उनमें गियर जो खराब होता है, 21 जो खराब होता है, आपको मैं ये भी बता देता हूँ। फर्स्ट नंबर, आप बैटरी डाउन हो गया आपकी गाड़ी का, तो आप क्या करते, गाड़ी को पूरा फुल स्क्रीटर देके गाड़ी को स्टार्ट करते, कभी स्टार्ट नहीं होती, कभी स्टार्ट हो जाता है। जब स्टार्ट नहीं होता कभी भी देख लेना कि फट से मारेगा तो उल्टा किक आ जाता है, नहीं फट से आवाज आएगा आपका गाड़ी की में, तो उसमें उल्टा घूम की वजह से भी उनमें गियर खराब होता है। आपको इस्तेमाल कैसे करना है, गाड़ी को जब किक मार रहे हो, बैटरी आपकी डाउन है, तो आपको हल्का से एक्सीलरेटर देके बुलेट को स्टार्ट करना है। एक तो तरीका ये है। दूसरा, जो उनमें गियर खराब होता है या क्लच पेड खराब होता है, जो इंजन में काम निकलता है, उसमें भी ये भी प्रॉब्लम बता दे रहा हूँ किस वजह से होता है। एक तो इंजन ऑयल इसे आप 5000, 6000, 7000, 10,000 किलोमीटर कोई चला देता है, उसके वजह से भी उनमें गियर और भी प्रॉब्लम गाड़ी में निकल जाता है। तो इंजन ऑयल अगर आपको टाइम पे टाइम बदली करोगे तो आप तभी भी आपका सब चीजें सेफ रहेगा। इंजन ऑयल है 2000, 3000 के अंदर भी बदली कर दोगे तो बहुत अच्छा रहेगा, आपकी गाड़ी इंजन सेफ रहेगा। और दूसरा जो वीडियो आपको अभी जो डेमो बताया था, अभी वो आने वाला वीडियो देखिए। इसमें कई बुलेट 350 क्लासिक है, इसमें देखिए जो इंजन होता है, इसका सेल्फ मारने से देखो साउंड आता है, ये जो साउंड आता है इसमें खट कर करके। ये साउंड किस लिए आता है आप लोग को दिखा दे रहा हूँ मैं अभी, क्योंकि इसको मैंने एक क्लच केबल कवर है इसका पूरा, इसको पूरा मैंने ओपन किया हूँ। और इसके अंदर जो गियर होता है, ये देखिए, इसको उनमें गियर बोलते हैं। ये स्लिप हो रहा है पूरा, अभी आपको सेल मार दिखा दे रहा हूँ मैं। ये देखिए, ये स्लिप होता है, कभी पकड़ देता है कभी छोड़ता है, इसलिए इसके अंदर साउंड आता है। ये क्या होता है, पूरा उनमें गियर पूरा चेंज होता है। इसके लिए देखो, ये बोल्ट है एक और एक इधर है, ये दोनों खोलेंगे तो ये पूरा गियर, एक उसके उनमें गियर पूरा बाहर आता है। इसमें ये देखिए 24 नंबर का इसमें बॉक्स पार लगता है। इसको अगर पूरा भी नहीं ओपन करेंगे तो चलता है। अभी आपको दिखा दे रहा पूरा कैसे ओपन किया जाता है। ये देखिए, पूरा इसको अगर पूरा बाहर नहीं निकालेंगे, अभी देखिए ये पूरा ओपन नहीं किया मैंने। और ये भी देखिए, ये जो बोल्ट है 17 नंबर का बोल्ट है, अभी देखिए इजी से निकल जाता है। ये देखिए खोल दिया मैंने, और इसके अंदर एक वाशर भी लगा हुआ रहता है, इसमें देखिए वाशर। और इसको थोड़ा इसको आगे निकाल लेना चाहिए तो दोनों साथ में आ रहे। ये देखिए इजी से इधर निकल गए हुए, इसको ऐसे आराम से निकाल लेना चाहिए। ये देखिए, ये पूरा इसको अंडर गियर बोलते हैं, ये पूरा कट गया हुआ है, इसलिए स्लिप होता है। अब इसमें देखिए, ये फर्स्ट गियर है, ये घुमाता है, और सेकंड गियर है, और जो गियर तीसरा होता है इसमें, तो ये क्या करता है, इंजन घुमाता है, तो इसका पूरा जो रोलर होता है अंदर से पूरा कट गया हुआ है। ये देखिए, ये जो अंदर रोलर आता है पूरा कट गया हुआ है, तो इसका पूरा असेंबली पूरा डालेंगे तो इसका जो साउंड है और जो स्टार्टर जो स्लिप होता है, ये इसका प्रॉब्लम चले जाता है। अभी इसमें पूरा मुझे चेंज करना पड़ता है।